मेरे प्रियो, जय मसीह की, प्रेज लॉर्ड। क्या आप जानते हैं कि यीशु मसीह का लहू हाबिल के लहू से उत्तम बातें करता है? ऐसा मैं नहीं, बाइबल कहती है कि यीशु का लहू हाबिल के लहू से उत्तम बातें करता है। इस मैसेज को जानने के लिए यदि आप मुझे देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और इसी तरह के अच्छे अच्छे संदेशों को बाइबल से समझने के लिए हमारे साथ जुड़ें। जय मसीह की, प्रेज लॉर्ड।